ये पहली वीडियो में मैंने आपको बताया था जो हमारी एलसीडी ख़राब थी वो हमने रिपेयर की थी। अब ये दूसरी वीडियो हम बना रहे हैं जिसमें इसका इमरजेंसी स्टॉप स्विच जो है इसको हम लगा रहे हैं। इसको लगाने के लिए ये क्योंकि ये निकल चुका है इसके अंदर से, इसको लगाने के लिए पहले हमें ये खोलना पड़ेगा। इसके यहाँ पे स्क्रू खुलेंगे बॉडी के, ये हमने पहले लूज़ किए हुए हैं ताकि इसका टाइम बच जाए। इस तरह यहाँ पे भी इसके स्क्रू लगे हुए हैं और साथ इसका ये हैंडल लगा होता है इसके ऊपर, जो इसके नीचे चल रहा होता है चेन पे। तो इसकी ये एल कीज से हमने इसको अनस्क्रू किया हुआ ऑलरेडी, ताकि ये इसको बाहर निकालेंगे। निकालने के बाद फिर हम इस कवर को उठाएंगे। ये कवर उठ गया, इसको यहाँ फिट करेंगे। फिट करने के बाद अब ये जो हमारा टेक्नीशियन अजीम है वो इसके नीचे इसकी फिटिंग कर रहा है स्विच की बेस की। ये देखिएगा, पहले बेस दिखा ना जगह से। ये देखिए, ये इसकी बेस है, ऊपर वो सिर्फ स्विच होता है। ये अब इसकी यहाँ फिटिंग करेगा, यहाँ पे फिटिंग करके फिर इसके स्क्रू टाइट कर दिए जाएंगे और ये लग जाएगा अपनी जगह। फिर हम इसको देखेंगे कि ये प्रॉपर फंक्शन टेस्टेड ऑलरेडी के काम प्रॉपर कर रहा था, सिर्फ इसके स्क्रूज उतारे हुए थे, वो किसी वजह से उतर गए थे, जो भी था रीज़न। तो ये लगा दीजिए, लग गया। अब हमने वैसे इसका इंटरनल थोड़ा सा व्यू आप देख लीजिएगा कि ये इसके डिफरेंट बोर्ड्स हैं कंट्रोल के, और ये इसका कंट्रोल पैनल है। मुश्किल है कि काम हो जाएगा। एक साइड पर होगा, अब दूसरी साइड करने लगा। ये जी कंप्लीट हो गया काम हमारा आज का, और ये हमारे इंजीनियर वाहिद जो है ये इसको क्लोज़ कर रहे हैं आखिर में। अच्छा, एक चीज़ जो ज़रूरी होती हुई है कि जब भी आप किसी इक्विपमेंट को रिपेयर करें तो उसकी कंप्लीट कवर बंद करने से पहले लाजमी उसका टेस्ट लें और उसमें देख लें कोई स्क्रू या कोई फालतू तारें हैं, कोई चीज़ अंदर ना पड़ी रह जाए। और कवर बंद करने के बाद भी मशीन को एक दफ़ा ऑन करके टेस्ट करके फिर वर्कशॉप से आउट किया करें, और बेहतर ये होता है कि एंड यूज़र को चेक करवा के फिर करें। तो इस वक्त हमारा ये जो सियाम है इसके दोनों फॉल्ट रिपेयर हो चुके हैं, एलसीडी वाला भी और इमरजेंसी स्टॉप स्विच वाला भी। लिहाजा आज के हमारी ये वीडियोज़ कम्प्लीट हो गई हैं दोनों। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।